नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि कितनी भी पुरानी खांसी हो आपको तो आप कुछ घरेलू नुस्खों से अपनी पुरानी खांसी को कैसे चुटकी में दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। दोस्तों आज के समय में कफ की समस्या एक आम समस्या बन चुकी है। कफ नाक और सीने में जम जाता है जिसके कारण लोगों को काफ़ी तकलीफ होती है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए लोग तरह तरह की महंगी दवाइयों का इस्तेमाल भी करते हैं, जबकि इस समस्या का उपचार हम लोग कुछ घरेलू नुस्खे अपनाकर भी कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में बताएंगे जिसका इस्तेमाल करके आप लोग सीने में जमी कफ को कैसे दूर कर सकते हैं और निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सामग्री चाहिए होगी कड़ी पत्ता शहद। तो दोस्तों अब जानते हैं इसके बनाने की विधि। सबसे पहले आपको कुछ कड़ी पत्ता लेकर उन्हें धूप में सुखाकर उनका पाउडर बना लेना है। उसके बाद 1 चम्मच कड़ी पत्ते के पाउडर में 1 चम्मच शहद मिलाकर आपको 1 हफ्ते तक दिन में 2 बार इसका सेवन करना है। ऐसा करने से आपको सीने में जमे कफ में राहत मिल जाएगी। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।